आप कैसे दो। आप जानते हैं क्या है, जब बालू घर में आता है तो ये रहता है उसी में। इससे हम आपको बताएं कैसे सीटी बजाते हैं, दिखाते कैसे। इसको, ये जो ऊपर वाला पार्ट है, इसको इस दो उंगली के बीच में ऐसे फंसा कर ऐसे मोड़ लीजिए। ऐसे ऐसे नीचे कर कर ऐसे इसको मोड़ लीजिए, मोड़ लीजिए ऐसे ना, ठीक है। ऐसे देख लीजिए, ऐसे अंदर ऐसे ऐसे मोड़ लीजिए, देख लीजिए। ऐसे आप जब पकड़ लेंगे, देखिए नीचे, तो इसको ऐसे मोड़, इसी से देखे दोस्त, इसी से बज रहा है, देख लीजिए। ये इसी एक्सटेंट से बज रहा है, देख लीजिए, शंखी है, ठीक है। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, ठीक है, और लाइक करिएगा।